निसान पेट्रोल 2007 मॉडल है। इसमें मसला ये है कि ये एक्सेलरेशन नहीं हो रहा, इंजन एक्सेलरेशन नहीं हो रहा है। अब इसको डायग्नोज करते हैं और देखते हैं कि क्या मसला है इसके अंदर। सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। गाड़ी को स्टार्ट किया, अभी इसको फुल रेस दबाएंगे। बिल्कुल एक्सेलरेशन नहीं हो रहा है, 1 से ऊपर नहीं जा रहा RPM, 1.5। तो अभी कोड चेक करते हैं। इसका चेक इंजन लाइट भी ऑन है। अभी डायग्नोज करते हैं कंप्यूटर से। इसमें कोड आ रहा है P0120 थ्रोटल पोजीशन सेंसर सर्किट। अब इसको डिलीट करते हैं। इसमें दूसरा कोड भी आता है, ECM का कोड आ रहा है। P0605 ECM का कोड आ रहा है प्रोसेसर का। तो अब इसको इरेज करते हैं। क्लियर करते हैं। तो कोड क्लियर नहीं हो रहा है। P0120 थ्रोटल पोजीशन सेंसर। अभी चेक करते हैं इसको, लाइव डाटा में चेक करते हैं। थ्रोटल पोजीशन सेंसर सर्किट का कोड आ रहा है। अभी ये लाइव डाटा में जो सबसे नीचे है थ्रोटल सेंसर 1 और जो सबसे ऊपर है थ्रोटल सेंसर 2, इसके वोल्टेज आ रहा है 0.77 और जो नीचे का सेंसर है उसके वोल्टेज आ रहा है 0.88। तो इसका मतलब है कि कोड को डिलीट होना चाहिए। कोड डिलीट क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि वोल्टेज तो आ रहा है, थ्रोटल पोजीशन सेंसर से सिग्नल तो आ रहा है, तो कोड डिलीट क्यों नहीं हो रहा है? अब स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। इसका 5 वोल्ट चेक करेंगे, ग्राउंड चेक करेंगे। अगर सब कुछ बराबर है तो इसका मसला फिर होगा इंजन ECU के अंदर। क्योंकि इसका मोस्ट कॉमन फॉल्ट जो आता है इंजन ECU में आता है, निसान पेट्रोल का। इंजन ECU का ज़्यादातर कॉमन फॉल्ट आता है निसान पेट्रोल 2006-7 का। तो यहाँ पे ये शो हो रहा है, लाइव डाटा में सिग्नल शो हो रहा है। ये सेंसर 2 का है 0.77। हमारे पास एक सेकंड हैंड थ्रोटल बॉडी पड़ा हुआ है, उसको चेक करते हैं। ये पेडल सेंसर है, ये पेडल पोजीशन सेंसर है। और ये जो है इसका थ्रोटल सेंसर और TP मोटर भी इसके अंदर है। ये हमारे पास एक यूज वन है। देखते हैं इसको लगा के और कोड को चेक करते हैं।
उसके बाद इसका पावर ग्राउंड चेक करेंगे। तो इसका नया जो थ्रोटल बॉडी है बहुत महंगा है। अगर यही कोड आते तो आपने डायरेक्ट थ्रोटल चेंज नहीं करना है दूसरा। तकरीबन $800 के करीब है, 2000-2500 दरहम में मिलता है। तो हमारे पास एक पड़ा है, देखते हैं सेम कोड आता है या कुछ चेंजिंग इसमें आ जाते हैं। ये इसके कनेक्टर है, 6 कनेक्टर है, 6 पिन है। ये 2 जो है पिन नंबर 1 और पिन नंबर 4 ये मोटर के हैं। बाकी ये जो पिन है इसमें एक 5 वोल्ट, एक ग्राउंड है, एक सिग्नल है सेंसर 1 का और दूसरा सिग्नल सेंसर 2 का है। तो ये मैंने फिक्स कर दिया है बाहर से, सिर्फ टेस्ट करने के लिए। अभी इसको क्लियर करते हैं कोड को, लेकिन ये भी क्लियर नहीं हो रहा है। सेम कोड आ रहा है, क्लियर नहीं हो रहा है। इसका इशू या वायरिंग में है या इसका जो इशू है वो थ्रोटल कंप्यूटर में है, इंजन ECU में। तो सबसे जो नीचे वाला है वो 0.83 शो हो रहा है। कोई चेंजिंग नहीं हुआ। और जो सेंसर 2 है वो भी 0.82। तो कोड बीट भी एरेस नहीं हो रहा है। अभी इसका वायरिंग चेक करेंगे। इसका जो कनेक्टर है पिन नंबर 1 और पिन नंबर 4 मोटर के लिए है। तो मोटर का कोड तो हमारे पास नहीं आता, मेरे पास सिर्फ TP सेंसर का कोड आता है। और पिन नंबर 3 और पिन नंबर 5, पिन नंबर 3 इसका 5 वोल्ट है और पिन नंबर 3 जो है इसका ग्राउंड है। पिन नंबर 3 5 वोल्ट है, पिन नंबर 5 जो है वो ग्राउंड है। ये जो है पिन नंबर 1 और 4 इसका मोटर के हैं। तो अभी इसमें चेक करते हैं, 5 वोल्ट देखते हैं इसमें आता है। तो सबसे पहले इसको हम 5 वोल्ट चेक करते हैं, बिल्कुल सही है। पिन नंबर 3 पे 5 वोल्ट आ रहा है। अभी पिन नंबर 5 पे चेक करते हैं, ग्राउंड। ये ग्राउंड भी आ रहा है, पिन नंबर 5 पे ग्राउंड भी आ रहा है। तो अभी जो सिग्नल के बारे इसको चेक करते हैं कहीं पे शॉर्ट तो नहीं है। तो ये पिन नंबर 2 है, ये पिन नंबर 2 है। तो ये सिग्नल का वायर कोई शॉर्ट भी नहीं है और कुछ वोल्टेज शो हो रहा है। ये पिन नंबर 5 वोल्ट सब सही है। तो इसका मतलब है इसका इंजन ECM में प्रॉब्लम है। इसका सिग्नल का वायर भी शॉर्ट नहीं है। पिन 2 और पिन 6 जो है वो सेंसर 1 का सिग्नल है और पिन 2 जो है वो सेंसर 2 का सिग्नल है। लेफ्ट साइड से ये काउंट होता है। तो ये सिग्नल का शॉर्ट नहीं है, कुछ नहीं है। ये मीटर में थोड़ा मसला है, ये 2 वोल्ट इसमें हर टाइम रहता है, लेकिन टेस्ट करने पे सही बताते हैं। तो ये इसका डायग्राम मैंने बनाया है।
पिन 1 और 4 मोटर के हैं, 3 और 5 वोल्ट है और 5 भी नेगेटिव है। पिन 2 जो है वो सेंसर 2 का सिग्नल है, पिन 2, और पिन 6 सेंसर 1 का सिग्नल है। तो सब टेस्ट करने के बाद इसका जो प्रॉब्लम है इंजन ECM में है। इंजन ECM इसका फॉल्टी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।